सो है गाइस, अगर आप भी आपके लिए एक गेमिंग वीडियो एडिटिंग लाइव स्ट्रीमिंग करने के लिए पीसी बिल्ड करना चाहते हैं और आपका बजट है 60,000 रुपीज़ का, तो यार आप जो कि इस वीडियो के एंड तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में मैं आपको जो कि बेस्ट कंपनी सर्च करूँगा अंडर बजट ऑफ 60,000 रुपीज़, जिसपे कि आप जो कि इजीली गेमिंग एंड वीडियो एडिटिंग लाइव स्ट्रीमिंग कर पाएंगे। और इस वाले पीसी पे आप जो कि 1080p लेवल पे ट्रिपल ए टाइटल्स वाले गेम्स को आप जो कि ये मीडियम पे हाई सेटिंग्स पे 60+ FPS पे आराम से जो कि यहाँ पे प्ले कर पाएंगे। और वीडियो एडिटिंग आप जो कि 1080p लेवल पे कर पाएंगे और लाइव स्ट्रीमिंग भी आप जो कि 1080p लेवल पे जो कि अच्छी खासी कर पाएंगे इस वाले पीसी पे। वीडियो के अंत तक तरीका चैनल पे नहीं आता, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें मत जरा। इंस्टाग्राम पे अभी तक फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो हे गाइस, जिससे के लिए यू वाचिंग टेक एंड माय विदाउट वेस्टिंग मोर टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। प्रोसेसर के बारे में बात करूँगा, इस वाले पीसी में हमने जो कि इंटेल की तरफ से आने वाला Core i3-10105F जो कि प्रोसेसर का यूज़ किया है। तो ये वाला जो कि 4 कोर 8 थ्रेड से साथ आने वाला यहाँ पे जो कि प्रोसेसर देखने को मिलता है। 3.7 गीगाहर्ट्ज़ की यहाँ पे जो कि बेस क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। 4.4 गीगाहर्ट्ज़ की यहाँ पे जो कि बूस्ट क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है इस वाले प्रोसेसर में। बट यार ये जो कि एफ सीरीज का प्रोसेसर है, तो यार यहाँ पे आप जो कि इस वाले प्रोसेसर को ओवरक्लॉक नहीं कर सकते। LG या 1200 सॉकेट पे यहाँ पे जो कि बेस ये वाला प्रोसेसर आपको देखने को मिल जाता है। 6 MB की यहाँ पे कैच मेमोरी आई 65 वाट की यहाँ पे जो कि TDP वाले प्रोसेसर में देखने को मिल जाती है। बहुत ही बड़ा प्रोसेसर है, इस पे आप जो कि इजीली गेमिंग वीडियो एडिटिंग लाइव स्ट्रीमिंग कर पाएंगे। प्राइस की बात करूँ तो 10,400 रुपीज़ में आपको ये वाला प्रोसेसर AMD कंप्यूटर्स पे अवेलेबल देखने को मिलेगा। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाके इस वाले प्रोसेसर को परचेज कर सकते हैं। मदरबोर्ड के बारे में बात करूँ तो इस वाले बिल्ड में हमने जो कि एज़रॉक की तरफ से वाला B460M HDV जो कि मदरबोर्ड का यूज किया गया है, क्योंकि इंटेल के 10th जनरेशन के प्रोसेसर को सपोर्ट करता है। इस वाले मदरबोर्ड में आपको जो कि M.2 SSD का स्लॉट और PCIe 3.2 का भी जो कि स्लॉट यहाँ पे देखने को मिलता है। और इसमें आपको जो कि 2 DDR4 वाले रैम स्लॉट्स वगैरह देखने को मिलते हैं इस वाले मदरबोर्ड में। इंटेल जो कि 10th जनरेशन के प्रोसेसर को सपोर्ट करता है। USB वगैरह सारे पोर्ट्स इस वाले मदरबोर्ड देखने को मिल जाते हैं। और अगर प्राइस के बारे में बात करूँ तो 7,100 रुपीज़ में आपको जो कि मदरबोर्ड देखने को मिलेगा AMD कंप्यूटर्स पे। इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जो कि इस मदरबोर्ड को परचेज कर सकते हैं। रैम के बारे में बात करूँ तो इस वाले पीसी में हमने जो कि G-Skill की तरफ से रिपजॉस 8GB की 3000 मेगाहर्ट्ज़ की रैम का यूज किया है। बिकॉज यार यहाँ पे हमारा जो कि प्रोसेसर 3000 मेगाहर्ट्ज़ की रैम को सपोर्ट करता है, इस वजह से 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम लेने का यहाँ पे जो कि मतलब नहीं बनता। 3000 मेगाहर्ट्ज़ की रैम जो कि सफिशिएंट रहेगी। और सिर्फ और सिर्फ हमने जो कि यहाँ पे 8GB की रैम का यूज़ किया है, बिकॉज यार बजट के हिसाब से यहाँ पे जो कि सिर्फ और सिर्फ 8GB की रैम हमारे बजट में बैठ रही है। अगर आपको बजट ज़्यादा तो वैसे आप जो कि एक और 8GB की मॉडल यूज़ कर सकते हैं। टोटली आप जो कि 16GB यहाँ पे जो कि रैम यूज़ कर सकते हैं। एंड प्राइस के बारे में बात करूँ तो 4,200 रुपीज़ में आपको जो कि रैम देखने को मिल जाएगी, जिसकी लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जो कि रैम को परचेज कर सकते हैं। SSD के बारे में बात करूँ तो इस वाले बिल्ड में हमने जो कि वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से 240GB की M.2 SSD का यूज़ किया है। ये वाली SSD आपको जो 500 Mbps की जो कि है रीड स्पीड प्रोवाइड कर देती है। एंड SSD का यूज़ करने से यहाँ पे आपको जो कि पीसी की परफॉर्मेंस एंड लाइफ स्पैन बढ़ जाती है और यूजर एक्सपीरियंस आपको जो कि नेक्स्ट लेवल बन जाता है SSD का यूज़ करने से। 240GB की भी SSD इनफ रहेगी। एंड प्राइस के बारे में बात करूँ तो 2,950 रुपीज़ में आपको जो कि SSD अमेजोन पे अवेलेबल देखने को मिल जाएगी, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जगह SSD को परचेज कर सकते हैं। हार्ड डिस्क में हमने जो कि 1TB का जो कि हार्ड डिस्क का यूज़ किया है, जो कि आता है वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से ही ब्लू हार्ड डिस्क। 7,400 RPM पे बेस पे यहाँ पे जो हार्ड डिस्क देखने को मिल जाता है। 1TB की हार्ड डिस्क सफिशिएंट रहेगी। एंड द प्राइस के बारे में बात करूँ तो 3,599 रुपीज़ में यहाँ पे जो कि SSD आपको जो कि है अमेजोन पे देखने को मिल जाएगी, जिसकी की लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाकर जो कि ये इस वाले हार्ड डिस्क को भी परचेज कर सकते हैं। नाउ इस मेन कंपोनेंट ग्राफिक कार्ड के बारे में बात करूँ तो इस वाले पीसी में जो कि इनो 3D की तरफ से GTX 1650 जो कि ग्राफिक कार्ड का यूज किया है। नाउ इसमें आपको जो कि 1710 मेगाहर्ट्ज़ की यहाँ पे जो कि GPU बूस्ट क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिल जाती है। 8 Gbps की यहाँ पे मेमोरी क्लॉक देखने को मिलती है। 4GB का यहाँ पे ग्राफिक कार्ड देखने को मिलता है, GDDR5 वाला। 128 बिट यहाँ पे आपको मेमोरी इंटरफेस देखने को मिल जाता है। PCI Express 3.0 के पोर्ट वगैरह जो कि ग्राफिक कार्ड सपोर्ट करता है गाइस। एंड गाइस बहुत ही ज्यादा कैपेबल यहाँ पे जो कि ग्राफिक कार्ड देखने को मिल जाता है। इस वाले ग्राफिक कार्ड पे आप जो कि अच्छी खासी लेवल की गेमिंग रेटिंग एंड लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं गाइस 1080p लेवल पे। और बहुत ही बड़ा यहाँ पे जो कि ग्राफिक कार्ड देखने को मिलता है। AMD कंप्यूटर्स पे आपको जो कि वाला ग्राफिक कार्ड 22,999 रुपीज़ में अवेलेबल देखने को मिल जाएगा,
जिसकी की लिंक आप देखिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। बहुत ही बढ़िया ग्राफिक कार्ड है, इस पे आप देखिए गेमिंग वीडियो लाइव स्ट्रीमिंग बहुत ही आराम से कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन से जाके आप देखिए इस वाले ग्राफिक कार्ड को परचेज कर सकते हैं। पावर सप्लाई के बारे में बात करूंगा इस वाले पीसी बिल्ड में जो कि 1 गीगाबाइट की तरफ से GP550B जो की है पावर सप्लाई का यूज किया है। नॉर्मल ये वाली पावर सप्लाई जो कि 80+ ब्रोंज सर्टिफिकेशन के साथ आती है और 550 वाट की यहाँ पे उसकी पावर सप्लाई देखने को मिलती है। इस वाले बिल्ड को रन करने के लिए मोर देन इनफ रहेगी गाइस। एंड प्राइस के बारे में बात करूंगा गाइस 3250 रुपीज में अवेलेबल आपको जो कि अमेजॉन पे वाली पावर सप्लाई देखने को मिल जाएगी, जिसकी की बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। आप जाके इस वाले पावर सप्लाई को परचेज कर सकते हैं। कैबिनेट के बारे में बात करूंगा गाइस इस वाले पीसी बिल्ड में हमने जो कि एंटी स्पोर्ट की तरफ से आइस 211TG जो कि कैबिनेट का यूज किया है। तो इस वाले कैबिनेट में आपको जो 2 RGB फैंस यहाँ पे आपको प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाते हैं फ्रंट में एंड रियर में। टेम्पर ग्लास POC शॉट वगैरह इसमें आपको जो कि सब कुछ देखने को मिलता है इस वाले कैबिनेट में। और फ्रंट में यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत मैश टाइप का डिजाइन देखने को मिलता है, जिससे कि यहाँ पे आपको जो कि एयर फ्लो मेंटेन रहती है। और थोड़े बहुत यहाँ पे आपको जो कि RGB टचअप के साथ यहाँ अगर थोड़ा बहुत RGB के साथ ये वाली आपको जो कि कैबिनेट देखने को मिलती है। और इस वाले कैबिनेट में आप जो कि है माइक्रो डेस्क मिनी डेस्क सारे जो कि मदरबोर्ड को सपोर्ट कर सकते हैं। और इस वाले कैबिनेट में आपको जो कि एक्स्ट्रा फैंस भी आप जो कि इंस्टॉल कर सकते हैं इन फ्यूचर। और रिलेटेड एंड CPU कूलर्स वगैरह सब कुछ इंस्टॉल कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया स्पेशियस यहाँ पे आपको जो कि कैबिनेट देखने को मिल जाती है। मिड टावर गेमिंग कैबिनेट है। प्राइस के मैं बात करूँगा 2750 रुपीज़ में आपको जो कि कैबिनेट अमेजॉन पे अवेलेबल देखने को मिलेगी, जिसकी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। आप जाके उसकी इस वाले कैबिनेट को परचेज कर सकते हैं। सो गाइस ये कुछ था हमारा पीसी बिल्ड गाइस अंडर वर्थ ऑफ 60,000 रुपीज, जिसपे कि आप जो कि 1080p लेवल पे गेमिंग वीडियो ट्रेनिंग लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं। एंड गाइस टोटल प्राइस के मैं बात करूँगा 57,200 रुपीज में कम्प्लीटली आपका जो कि पीसी बिल्ड हो जाएगा। सारे कंपोनेंट्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। प्लीज डिस्क्रिप्शन से ही परचेज करना, जिससे कि चैनल को भी थोड़ा बहुत सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो इस वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक करना गाइस। चैनल पे नया तो चैनल को जो कि जरूर से सब्सक्राइब करके जाना। इस वीडियो में बस इतना रखते हैं, मिलता है उसकी नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, गुड बाय।